Hello everyone, welcome to Let's Crack GATE and ESC Civil with India's largest learning platform and academy. So let me check whether my audio video is clear or not. Okay, so we will start with today we'll start with the topic of abstractions from precipitation. Okay, so this is our topic, abstractions from precipitation. Abstractions means losses, and losses from precipitation. Okay, losses from precipitation. So see my dear, we have seen हमने hydrology के class में देखा है कि what is precipitation, है ना. उसके बाद हमने ये भी समझा था कि eventually जो हमारा aim है hydrology में वो क्या होता है, runoff. Okay, but what is the driving force for runoff? The driving force for runoff is precipitation. So first we study precipitation and then we study various types of losses and then we calculate the amount of runoff. Okay, so that is how we study losses from precipitation. That's why we have to study losses from precipitation. क्योंकि देखिए हमने precipitation पढ़ा है ना, precipitation का data पढ़ा. अब इसमें से हम सारे losses पढ़ेंगे, जितने भी amount of losses होते हैं वो पढ़ेंगे. और जब हम losses पढ़ लेंगे उसके बाद जो हमारा net amount of water which is entering into the river or stream, that is called as runoff, and that is what we want to know in hydrology. So for getting this we study the losses also. So that is what is abstractions. Abstractions or losses का मतलब same होता है. So abstractions from precipitation. So आज की class में हम क्या करेंगे कि जो भी losses है उसके बारे में एक एक करके discuss करेंगे. And मतलब आज हम factors देखेंगे कि what are the various factors affecting all those losses, and then we will proceed further. Okay, so before going into that, let me tell you about myself. So I'm Bhavisha Thakkar. I've done my masters from National Institute of Technology, Warangal. I also got selected for the post of assistant professor under National Project Implementation Unit. मैंने बहुत सी बार GATE qualify किया है, AE और JEE के exams भी qualify किए. I have taught across the country. बहुत सारे बच्चों को GATE और ESC के लिए मैंने prepare करा है in last 3 years. So this was about me. Now we will start with the topic. Okay, so आज हम discuss करेंगे abstractions from precipitation. Abstractions from precipitation. ना देखिए अब हम सीक्वेंस में ही चल रहे हैं. सो दिस इज अवर चैप्टर 2. ओके, इन हाइड्रोलॉजी दिस इज अवर चैप्टर 2. सो वी हैव सीन, है ना, हमने हाइड्रोलॉजिक साइकिल पहले भी देखा था. तो उसमें हमने ये देखा था कि जो वेरियस लॉसेस होते हैं, है ना, वो कैसे देखते हैं. लॉसेस मतलब अगर हम इनफिल्ट्रेशन को लॉस ले रहे हैं जब हम सरफेस वाटर की बात कर रहे हैं, है ना. अगर वो इरीगेशन पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात कर रहे हैं तो जो हमारा इनफिल्ट्रेशन है वो लॉस नहीं है, है ना. सो राइट नाउ वी आर टॉकिंग अबाउट सर्फेस वाटर पॉइंट ऑफ व्यू. सो फ्रॉम सर्फेस वाटर पॉइंट ऑफ व्यू, वॉट एवर द वॉटर दैट इज नॉट कॉन्ट्रीब्यूटिंग इन टू द रन ऑफ इज टर्म्ड एज लॉसेस. जो भी पानी रन ऑफ में कॉन्ट्रीब्यूट नहीं कर रहा है वो क्या हो जाएगा, आपका लॉसेस. तो देखिए यहाँ पे जैसे सपोज ये आपका सराउंडिंग है, यहाँ पे कुछ बिल्डिंग्स है, राइट. सो हियर आर सम बिल्डिंग्स, सम ट्रीज, small small debris, and then there will be a stream or river. Okay, so देखिए ये बारिश हो रही है, precipitation हो रही है. So this is your precipitation or rainfall. Okay, now this precipitation will get stored, some of the precipitation will get stored here. Okay, some in the trees also it will get stored, right, and some of the water will go inside the ground surface, and some of the water will get stored in the debris or undulation before going into the river or stream. Okay, and also some of the water will get lost in the form of evaporation, right. So देखिए ये हमने losses देखे थे कि यहाँ से अगर जो पानी, जैसे ये पानी नीचे गिरेगा यहाँ से, तो ये पानी जो है वापस evaporation से loss हो जाएगा. So that is called as evaporation, है ना. और ये जो नीचे जाएगा पानी ये होगा आपका infiltration, right, and this is your interception loss. Interception loss, what is this interception loss? जो भी पानी आपका
बिल्डिंग्स में स्टोर होगा या यहाँ पे पत्तियों में स्टोर होगा या कोई भी ऑब्जेक्ट में स्टोर होगा और वो वापस क्या हो जाएगा, इट विल गो बैक अगेन टू द एटमोसफियर इन द फॉर्म ऑफ इवेपोरेशन, है ना। तो यहाँ से कुछ पानी वापस इवेपोरेशन से बैक टू द एटमोसफियर चला जाएगा, कुछ पानी नीचे जमीन में चला जाएगा और फिर इवेपोरेट हो जाएगा या तो इन्फिल्ट्रेट हो जाएगा, राइट। सो दिस इज योर इंटरसेप्शन लॉस। अब जो ये छोटी छोटी ग्राउंड में अंड्यूलेशंस होगी, छोटी छोटी डिब्रीज होगी, वो जो पानी स्टोर होता है उसको हम बोलते हैं डिप्रेशन स्टोरेज। ओके, सो दिस इज कॉल्ड एज डिप्रेशन स्टोरेज। Right, and then there are losses from the trees also, jo tree ki leaves in the process of photosynthesis, to wo hota hai aapka transpiration. Okay, so this we have already seen. Aur iske baad ye sare losses ko satisfy karne ke baad jo pani ultimately river or stream mein jata hai usi ko hum kya bolte hain, रन ऑफ। और वही हमें फाइंड आउट करना होता है। देखिए ये जो इनफिल्ट्रेशन है, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि जैसे ही पानी ग्राउंड के अंदर गया, ठीक है, और ये सपोज आपका ग्राउंड लेवल है, पानी आपका ग्राउंड के अंदर गया और यहाँ पे कोई सी सपोज इम्परमिएबल लेयर है। ओके, इफ देयर इज वन इम्परमिएबल लेयर, यहाँ पे अगर कोई सी इम्परमिएबल लेयर है तो क्या होगा माय डियर। देखिए यहाँ से पानी आपका, मतलब ये अगर इम्परमिएबल लेयर है तो यहाँ पे जैसे ही पानी आया तो हो सकता है सॉइल मॉइस्चर डेफिशिएंसी को सेटिस्फाई करने के बाद वो वापस स्ट्रीम में घुस जाए, ठीक है, इंटरफ्लो होके। बट राइट नाउ वी आर नॉट कंसिडरिंग दिस थिंग, हम सिर्फ ये बोल रहे हैं कि जो भी पानी इन्फिल्ट्रेशन में गया वो लॉस हो गया, जबकि हो सकता है कि ये वापस कंट्रीब्यूट कर दे, है ना। अगर यहाँ पे कोई इम्परमिएबल लेयर आ गई, है ना, जहाँ से पानी जा ही नहीं सकता है, तो फिर ये पानी जो है इंटरफ्लो के थ्रू, मतलब ये सब सरफेस फ्लो, बट राइट नाउ वी आर नॉट कंसिडरिंग दिस सब सरफेस फ्लो। सो दिस सब सरफेस फ्लो अगेन विल go into the river or stream, but right now we are not considering this. Okay, so don't confuse with this. तो देखिए आज हम किसके बारे में बात करेंगे, आज हम बात करेंगे सबसे पहले interception losses के बारे में, interception loss, फिर हम बात करेंगे depression storage loss एंड देन वी विल टॉक अबाउट। तो इसके हम सारे के एक एक के हम पहले समझेंगे कि ये लॉस कैसे होता है और इसके फैक्टर्स देखेंगे। ओके, देन वी विल टॉक अबाउट इवेपोरेशन, देन वी विल डिस्कस अबाउट ट्रांसपीरेशन। अब यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट चीज हम समझेंगे, उसको ध्यान से समझिएगा, और फिर हम बात करेंगे इनफिल्ट्रेशन के बारे में। ओके, so we'll talk about this. अब यहाँ पे किसी को कोई डाउट है क्या, तो मैं देख लेती हूँ। गुड इवनिंग गीति। सो सी हियर, देखिए ये जो सारे लॉसेस है ना, देखो इंटरसेप्शन लॉस, डिप्रेशन स्टोरेज लॉस, इवेपोरेशन, ट्रांसपीरेशन, इन्फिल्ट्रेशन, यहाँ पे मैं एक इंपॉर्टेंट चीज डिस्कस करना चाहूंगी। देखिए ये जो दोनों लॉसेस होते हैं ना माई डियर, ये इंटरसेप्शन लॉस और डिप्रेशन स्टोरेज लॉस, इसको आप बोलते हो इनिशियल लॉसेस। क्यों आप इसको इनिशियल लॉस बोलते हो, ये बहुत सी बार आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है। ओके, सो दिस आर कॉल्ड एज इनिशियल लॉस। व्हाई दिस इज कॉल्ड एज इनिशियल लॉस, बिकॉज इट टिपिकली हैपेंस इनिशियली व्हेन द रेनफॉल इज हैपनिंग, है ना। तो आपको, आपने देखा भी होगा कि आपके घर के छत में जब पानी भरता है, वो जब बारिश होते रहती है तो शुरू में ही वो लॉस होना शुरू हो जाता है ना, जैसे ही बारिश खत्म होती है, मतलब वो शुरू में ही ये वाले जो टाइप के जो स्टोरेज होते हैं, ये वाले टाइप के जो लॉस होते हैं, डिप्रेशन स्टोरेज और इंटरसेप्शन लॉस, मतलब इनिशियल स्टेज जब होता है बारिश का, तभी ये हो जाते हैं। सो दैट इज व्हाई दिस टू टाइप्स ऑफ लॉसेस, व्हेन दिस टू टाइप ऑफ लॉसेस कंबाइंडली इज कॉल्ड एज इनिशियल लॉस, ठीक है। फिर आपका इवेपोरेशन और ट्रांसपीरेशन को कंबाइन करके आप एक टर्म पढ़ते हो जिसको आप बोलते हो इवेपोट्रांसपीरेशन। ओके, और इसको आप बोलते हो कंजम्पटिव यूज, और आप इसको बोलते हो कंजम्पटिव यूज। क्यों इसको साथ में पढ़ते हो, क्योंकि द वेरियस फैक्टर्स जो भी इनको अफेक्ट करते हैं वो फैक्टर्स ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं, तो इसको हम कंबाइन करके पढ़ लेते हैं और बोलते हैं इवेपोट्रांसपीरेशन। ओके, एंड देन वी विल स्टडी व्हाट इज इन्फिल्ट्रेशन और इन्फिल्ट्रेशन के फैक्टर्स। तो आज की क्लास में हम क्या करेंगे कि इन सब लॉसेस को एक एक करके समझेंगे और कौन कौन से फैक्टर्स इनको अफेक्ट करते हैं ये समझेंगे। इसमें से देखिए माय डियर, ये इवेपोरेशन और इन्फिल्ट्रेशन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है।
एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इवेपोरेशन और इन्फिल्ट्रेशन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है. तो ये एस्टिमेशन ऑफ इवेपोरेशन से क्वेश्चन आता है बहुत सी बार वाटर बजट इक्वेशन से. ओके, सो वी विल डिस्कस दैट इन डिटेल्स. बट अभी आज हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि भाई ये होता क्या है पहले, है ना, और कौन कौन से फैक्टर्स इसको अफेक्ट करते हैं. तो ये इसमें क्या होता है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपके छोटे छोटे क्वेश्चन एक एक मार्क के क्वेश्चन जो बनते हैं वो यहाँ से आपको समझ में आ जाएंगे. और आगे का जो हम कंसेप्ट पढ़ेंगे इवेपोरेशन का, इनफिल्ट्रेशन की, जो हम एस्टिमेशन देखेंगे, मेथड्स देखेंगे, उसको आपको समझने में काफी आसानी होगी. ठीक है, तो यहां तक किसी को कोई डाउट है क्या, तो बताइए, देन वी विल प्रोसीड फर्दर. एनी डाउट टिल नाउ? ओके, सो वी विल प्रोसीड विद द इंटरसेप्शन लॉस. राइट, सो वी विल प्रोसीड विद द इंटरसेप्शन लॉस. देखिए, अब हम स्टार्ट करेंगे इंटरसेप्शन लॉस. So what is this interception loss? Okay, Iti, no doubt. So we will see here what is interception loss, है ना. तो मैंने आपको बताया कि जो भी पानी आपका बिल्डिंग्स में स्टोर होता है ना, ये जैसे आपका सरफेस है तो यहाँ पे जो भी पानी स्टोर हो जाता है ये आपका इंटरसेप्शन लॉस होता है. ओके, और ये जो इंटरसेप्शन लॉस होता है बिल्डिंग्स में हो जाए, चाहे पेड़ की पत्तियों में हो जाए, है ना, पेड़ की पत्तियों में स्टोर होगा. और फिर देखिए, कुछ पानी तो यहाँ से नीचे चला जाएगा, कुछ पानी इवेपोरेशन होके बैक टू एटमॉस्फेयर हो जाएगा. सो इट इज नॉट कंट्रीब्यूटिंग टू रन ऑफ. तो देखिए, जो भी पानी यहाँ पे रन ऑफ में कंट्रीब्यूट नहीं करेगा उसको हम लॉस बोल देंगे. तो इंटरसेप्शन क्या हो जाएगा, इंटरसेप्शन क्या होता है, द वॉटर इंटरसेप्टेड बाय द बिल्डिंग्स और ट्रीज, है ना, एंड देन इवेपोरेटेड बैक टू द एटमॉस्फेयर इज कॉल्ड एज इंटरसेप्शन लॉस. ओके, सो द वॉटर इंटरसेप्टेड बाय द बिल्डिंग एंड देन it is given back to the atmosphere through evaporation, it is called as interception loss. अब देखिए, इसके what are the various factors that will affect, अगर आपको interception loss निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे. देखिए, ये इतना ज़्यादा important नहीं है, but आपको पता होना चाहिए कि अगर आपको interception loss निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे. एक तो होता है कि initially यहाँ पे पानी कितना store हुआ, है ना, वो स्टोर हुआ, वो नीचे गया और वो evaporate back हो गया, तो वो वाला जो पानी, मतलब जो स्टोर होके लॉस्ट हो गया, तो दैट इज योर इनिशियल लॉस, है ना. मतलब अगर जो इंटरसेप्शन स्टोरेज जो हुआ, इंटरसेप्शन स्टोरेज प्लस ये होता है आपका K इंटू ई इंटू टी. वॉट इज योर ई हियर, ई इज द रेट ऑफ इवेपोरेशन. ओके, कि किस रेट से आपका यहाँ से पानी इवेपोरेट हो रहा है ना. रेट मतलब विथ रिस्पेक्ट टू टाइम कितना पानी आपका इवेपोरेट हो रहा है. और टी जो होता है ये होता है आपका ड्यूरेशन ऑफ स्टॉर्म. सो टी इज योर ड्यूरेशन ऑफ. What is this K? K जो होता है ये एक फैक्टर होता है जो डिपेंड करता है कि अगर आपका हॉरिजॉन्टल फ्लैट, अगर K की वैल्यू आपकी 1 होगी, अगर आपका फ्लैट हॉरिजॉन्टल रूफ है. ओके, फ्लैट या हॉरिजॉन्टल, फ्लैट या हॉरिजॉन्टल रूफ है आपका, तो इसकी वैल्यू आपकी हो जाएगी 1, है ना. लेकिन अगर अगर आप जाओगे कि ग्रीन लीव्स में जो पानी स्टोर होता है वो भी इंटरसेप्शन लॉस है, तो ग्रीन लीव्स में जो स्टोर हो रहा है पानी उसके लिए के की वैल्यू 1 नहीं होगी. तो उसमें ये होता है कि एरिया ऑफ वेजिटेटिव सरफेस डिवाइडेड बाय प्रोजेक्टेड एरिया, मतलब हॉरिजॉन्टल एरिया आपको लेना होता है. तो इस केस में आपका जो के होगा वो होगा एरिया ऑफ वेजिटेटिव सरफेस, यहाँ पे मैं वेजिटेटिव सरफेस लिख रही हूँ, डिवाइडेड बाय प्रोजेक्टेड एरिया या प्रोजेक्टेड एरिया. राइट, सो दिस इज हाउ यू फाइंड आउट इंटरसेप्शन लॉस. अब देखिए, ये जो इंटरसेप्शन लॉस होता है ना, ये यूजुअली आपका, मतलब ये ऐसे निकालने के बदले हम ऐसा बोल देते हैं, अलग अलग नहीं कैलकुलेट करते, हम बोल देते हैं कि ये जो आपका इंटरसेप्शन लॉस होता है ना, योर इंटरसेप्शन लॉस, योर इंटरसेप्शन लॉस इज के टाइम्स ऑफ रेनफॉल, है ना. कुछ परसेंटेज हम इसका डायरेक्टली ले लेते हैं. तो ऑब्जर्वेशन के अकॉर्डिंग जो ये बताया गया है कि यूजुअली ये जो इंटरसेप्शन लॉस होता है ये होता है आपका 10-20% ऑफ रेनफॉल. ठीक है, 10-20% ऑफ रेनफॉल, तो आप डायरेक्टली इसको ऐसे ले लेते हो. क्लियर, अगर अगर बहुत ज़्यादा आपका डेंसली फॉरेस्ट है तो वो कभी कभी 25% होता है, बट यूजुअली इसको 10-20% ऑफ रेनफॉल ले लिया जाता है. ठीक है, यहाँ तक किस समझ में आया आपको. देखिए, क्या करते हैं आप, इंटरसेप्शन लॉस जो होता है वो आपका क्या होता है कि जो भी पानी आपका बिल्डिंग्स में या ट्रीज में या किसी भी ऑब्स्ट्रक्शन में स्टोर हो जाता है एंड अगेन इट गोज बैक टू द एटमॉस्फेयर
थ्रू इवेपोरेशन, देन इट इज कॉल्ड एज इंटरसेप्शन लॉस. आपको अगर फाइंड आउट करना है तो आप ऐसे फाइंड आउट करते हो. ये फॉर्मूला आपको याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आपको समझाने के लिए बताया है. आप यूजुअली इंटरसेप्शन लॉस को कैसे ले लेते हो, 10-20% ऑफ द रेनफॉल, राइट? कि अगर आपका रेनफॉल जितना भी हो रहा है उसका 10-20% जो होता है वो इंटरसेप्शन लॉस हो जाता है आपका. प्लस आप एक चीज ध्यान रखिएगा, जब भी आपका अगर बहुत ज्यादा डेंसली फॉरेस्ट है, वेजिटेटिव कवर बहुत ज्यादा है, तो कभी कभी ये जो इंटरसेप्शन लॉस होता है ये 25% होता है, लेकिन यूजुअली इसको 10-20% लेते हैं. अब देखिए, एक चीज देखिए कि अगर आपका इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल ज्यादा रहेगा, है ना, अगर आपका इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल ज्यादा रहेगा, तो अगर देखिए सपोज ये ऐसे ऐसे देखते हैं हम, अगर आपका इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल बहुत कम है, बहुत थोड़ी सी बारिश हुई है, तो मतलब जितना भी पानी है वो इंटरसेप्शन लॉस में ही चला जाएगा, पूरा का पूरा पानी इंटरसेप्ट हो जाएगा बहुत थोड़ी सी बारिश हुई है तो, है ना. लेकिन अगर आपकी इंटेंसिटी बढ़ते जा रही है तो इंटरसेप्शन लॉस क्या होगा, विथ टाइम इट विल डिक्रीज. कैसे डिक्रीज होगा, देखिए अगर मैं यहाँ पे लूँ इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल, ओके, सो दिस इज सपोज दिस इज योर इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल विथ रिस्पेक्ट टू टाइम. टिपिकली हम ऐसे ले लेते हैं, हाइटोग्राफ आपने पढ़ा है ना, हम ऐसे ही लेके चल रहे हैं कि ये इंटेंसिटी विथ रिस्पेक्ट टू टाइम है, है ना. और यहाँ पे आपका इंटरसेप्शन लॉस है इन परसेंटेज ऑफ इंटेंसिटी, मतलब कितना लॉस हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू द इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल. तो इनिशियली अगर आपकी आपका जो इंटरसेप्शन लॉस है वो ज़्यादा होगा, और फिर विथ जैसे जैसे आपका इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल बढ़ता जाएगा ये आपका कम होता जाएगा. ऐसा क्यों होगा, क्योंकि बिल्डिंग और ट्रीज की पानी स्टोर करने की कैपेसिटी तो लिमिटेड है, है ना माय डियर. वो कितना स्टोर करेगा, आप देखते होंगे छत में पानी स्टोर हो गया, उसकी एक लिमिटेड कैपेसिटी है. उसके बाद क्या होगा, क्या नहीं, बारिश जितनी भी बढ़ती जाए आपका इंटरसेप्शन लॉस जो है वो कम होता जाएगा और धीरे से कॉन्स्टेंट रेट में पहुंच जाएगा, ओके. सो ये विथ रिस्पेक्ट टू इंटेंसिटी है. तो आपका जैसे ही ये इंटरसेप्शन लॉस इनिशियली थोड़ा ज्यादा होगा, बट विथ टाइम वो घटता जाएगा, मतलब वो इंटेंसिटी के रिस्पेक्ट में, इंटेंसिटी जैसे जैसे आपकी बढ़ती जाएगी इंटरसेप्शन लॉस आपका कम होता जाएगा. अगर इनिशियली इंटेंसिटी आपकी बहुत कम है तो जितना भी पानी है वो सारा का सारा इंटरसेप्शन लॉस में चला जाएगा, ओके. सो दिस इज फर्स्ट पॉइंट. नाउ व्हाट इज द सेकेंड पॉइंट, देखिए सेकेंड पॉइंट क्या है, अगर आपके, मतलब ये डिपेंड करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल में भी. What the does this mean? एक example से समझेंगे इसको. Distribution of rainfall पे भी ये depend करता है. So it also depends on the distribution of rainfall. Now, what does this means? Distribution of rainfall. तो देखिए अगर आपका जो storm है ना, अगर वो जैसे suppose दो cases लेते हैं हम, है ना, दो cases लेते हैं, यहीं पे ले लेते हैं. चलिए देखिए दो cases लेते हैं. एक case है जिसमें आपका जो storm है वो बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी का है. एक महीने में सपोज एक स्टॉर्म आ रहा है, फिर एक और आ रहा है, मतलब ये पूरे मंथ का है ना. सपोज यहाँ पे पूरे मंथ में तीन बार स्टॉर्म आया और इसका टोटल प्रेसिपिटेशन जो था, टोटल प्रेसिपिटेशन या टोटल रेनफॉल, टोटल प्रेसिपिटेशन जो है, जो आपका यहाँ पे टोटल प्रेसिपिटेशन है, सपोज इस मंथ का 50 mm है, ठीक है. ये अज्यूम कर रहे हैं हम, मैं आपको ये एग्जाम्पल के थ्रू समझा रही हूँ ये पॉइंट, कि सपोज एक महीने में टोटल बारिश हुई 50 mm और तीन स्टॉर्म आए, ठीक है. और दूसरा केस लेते हैं, दूसरे केस में क्या हुआ कि एक महीने में 50 mm की ही प्रेसिपिटेशन हुई. तो इस केस में भी आपका जो टोटल प्रेसिपिटेशन है, टोटल प्रेसिपिटेशन जो है वो आपका 50 mm ही है इस मंथ में भी, लेकिन जो आपके नंबर ऑफ स्टॉर्म्स हैं वो बढ़ गए, लेकिन छोटे छोटे स्टॉर्म्स हैं, ठीक है. नंबर ऑफ स्टॉर्म सपोज आपके 6 हो गए, लेकिन छोटे छोटे. टोटल अमाउंट ऑफ प्रेसिपिटेशन दोनों ही केस में सेम है, और जो आपके नंबर ऑफ स्टॉर्म्स हैं वो छोटे छोटे हो गए, मतलब 6 आए, लेकिन प्रेसिपिटेशन दोनों में 50 mm है. तो इस केस में, सेकेंड वाले केस में बताइए ज़्यादा होगा इंटरसेप्शन लॉस की फर्स्ट वाले केस में. बताइए माई डियर, सोच के कि किस केस में आपका इंटरसेप्शन लॉस ज़्यादा होगा. तो देखिए जब आप देखेंगे तो ये वाला जो केस है फर्स्ट केस और ये है आपका सेकेंड केस, तो दोनों में आपका प्रेसिपिटेशन सेम है, लेकिन जो इंटरसेप्शन लॉस है माय डियर वो आपका सेकेंड किस में ज़्यादा होगा, सेकेंड वाले में आपका इंटरसेप्शन लॉस ज़्यादा होगा. देखिए क्योंकि इस केस में तो नंबर ऑफ, सीधी सी बात है ना, नंबर ऑफ स्टॉर्म्स कम है तो इसमें इंटरसेप्शन लॉस कम होगा. तो ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल में भी डिपेंड करता है. तो इसमें 6 times होगा और इसमें 3 times होगा, राइट? तो इसीलिए इसमें इंटरसेप्शन लॉस आपका ज्यादा होगा. ओके, क्लियर यहां तक? यहां तक कोई डाउट? इति, इफ यू आर ऑनलाइन प्लीज टेल मी इफ देयर इज एनी डाउट इन दिस सेक्शन, देन वी विल प्रोसीड फर्दर.
सो होप दिस इज क्लियर, राइट? सो वी विल प्रोसीड फर्दर. तो देखिए ये किस पे डिपेंड करता है, ये हमने देख लिया है ना. एक तो ये हो गया आपका डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल, मतलब अगर आपके नंबर ऑफ स्टॉर्म्स ज़्यादा होंगे तो आपका इंटरसेप्शन लॉस ज़्यादा होगा एज कम्पेयर टू लेस नंबर ऑफ स्टॉर्म्स. ओके, अब हम देखेंगे डिप्रेशन स्टोरेज. सेकेंड वाला जो पॉइंट है वो है आपका डिप्रेशन स्टोरेज. तो डिप्रेशन स्टोरेज लॉस, सेकेंड पॉइंट रिपीट कर दूं. ओके, देखिए सेकेंड पॉइंट में क्या बताया हमने कि जो आपका जो इंटरसेप्शन लॉस है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल पे भी डिपेंड करता है ना. तो अगर देखिए आपका एक मंथ में टोटल प्रेसिपिटेशन हुआ 50 mm, इन दोनों केस में जो आपका टोटल प्रेसिपिटेशन है वो सेम है, लेकिन यहाँ पे नंबर ऑफ स्टॉर्म्स 3 आए लेकिन बड़े बड़े आए, हायर इंटेंसिटी के आए, और यहाँ पे आपके नंबर ऑफ स्टॉर्म्स 6 आए लेकिन छोटे इंटेंसिटी के आए, है ना. तो देखिए जब यहाँ पे हायर इंटेंसिटी का आया आपका रेनफॉल, लेकिन आपका जो इंटरसेप्शन लॉस है वो तो कांस्टेंट है ना. वो तो मतलब थोड़ी देर ही होगा, इनिशियली ही होगा, उसके बाद वो कांस्टेंट हो जाएगा. बट इस केस में क्या हुआ, आपके छोटे छोटे आए. तो देखो जैसे ही पहली बार बारिश आया तब भी आपका इंटरसेप्शन लॉस हुआ, फिर से दूसरी बार बारिश हुई फिर से इंटरसेप्शन लॉस हुआ, फिर से तीसरी बार बारिश हुई फिर से हुआ, है ना. तो अगर आपके नंबर ऑफ स्टॉर्म्स ज़्यादा होंगे भले ही वो छोटी इंटेंसिटी के हो, क्योंकि देखिए अगर इनिशियली अगर आपकी इंटेंसिटी कम है तो जितना भी पानी है, अगर आपकी इंटेंसिटी बहुत कम है तो पूरा का पूरा पानी क्या हो जाएगा, इंटरसेप्शन लॉस में चला जाएगा, इंटरसेप्ट हो जाएगा और वो लॉस्ट हो जाएगा, है ना. जब आपकी जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ती है आपका इंटरसेप्शन लॉस कम होता जाता है. तो इस केस में क्या होगा कि इनिशियली इंटरसेप्शन जो आपका होगा वो मैक्सिमम होगा, बट इंटेंसिटी बढ़ते गई तो वो कम हो जाएगा और कांस्टेंट हो जाएगा, तो कांस्टेंट रेट से ही कम होगा. तो इस केस में आपका ज़्यादा होगा. अगर आप इसको नॉर्मली भी सोचें कि अगर देखिए एक बार बारिश हुई है ना, फिर आपकी बारिश रुक गई तो जो भी पानी था वो इवेपोरेट बैक हो गया, फिर आपकी दूसरी बार बारिश हुई तो फिर से आपका इंटरसेप्शन लॉस होगा, है ना. आप ये ऐसे समझ सकते हो कि आपके घर आपके यहाँ पे महीने में 6 बार बारिश हुई एज कम्पेयर टू महीने में 3 बार बारिश हुई. तो जब 6 बार बारिश हुई तो 6 बार आपका इंटरसेप्शन लॉस होगा कॉन्स्टेंट रेट में, राइट. तो उस केस में आपकी जो इंटरसेप्शन लॉस है वो ज़्यादा होगा एज कम्पेयर टू दिस वन. ओके, सो होप इट इज क्लियर. नाउ वी विल गो टू द डिप्रेशन स्टोरेज लॉस. ओके, ये देखिए ये किस पे डिपेंड करता है. अब देखिए डिप्रेशन स्टोरेज मतलब क्या होता है कि जैसे ही आपका पानी कोई छोटे छोटे डिब्रीज या अंड्यूलेशन में गया तो वो क्या होगा, या तो इवेपोरेट हो जाएगा, है ना. ओके, थी होप इट इज क्लियर. ओके, सो ये या तो इवेपोरेट हो जाएगा या तो नीचे चला जाएगा, तो ये भी रन ऑफ में नहीं कॉन्ट्रीब्यूट कर रहा है तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा. ओके, सो इनफिल्ट्रेट हो जाएगा, इनफिल्ट्रेशन, है ना. तो ये आपका लॉस हो जाएगा. तो अब देखिए इस केस में क्या होगा कि कौन कौन से फैक्टर्स होंगे. ये तो सिंपल सा है कि भाई यहाँ पे पानी स्टोर हुआ, ये या तो इवेपोरेट होकर लॉस हो जाएगा या तो जमीन के अंदर चला जाएगा, तो भी ये लॉस है क्योंकि ये रन ऑफ में कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा है. तो जो भी चीज आपकी रन ऑफ में कंट्रीब्यूट नहीं करेगी वो आपकी लॉस हो जाएगी, ये तो क्लियर है. अब देखिए इसके कौन कौन से आपके फैक्टर्स हैं. तो क्योंकि ये इन्फिल्ट्रेशन पे डिपेंड करता है तो इसका सबसे पहला फैक्टर हो जाएगा कि टाइप ऑफ सॉइल, कैसी आपकी सॉइल है उस पर डिपेंड करेगा, है ना. तो अगर आपकी सैंडी सॉइल होगी, मतलब अगर आपके लार्जर पार्टिकल्स होंगे तो उसका इन्फिल्ट्रेशन ज्यादा होगा, अगर आपकी क्लेई सॉइल होगी तो उसका इन्फिल्ट्रेशन कम होगा. ओके, सो इट डिपेंड्स अपॉन द टाइप ऑफ सॉइल. अगर आपकी सैंडी सॉइल होगी, देखिए अगर आपकी सॉइल सैंडी होगी तो क्या होगा, आपका डिप्रेशन स्टोरेज लॉस जो है वो आपका ज़्यादा होगा इन कंपेयर टू क्लेई सॉइल. अगर क्लेई सॉइल होगी तो आपका डिप्रेशन स्टोरेज लॉस कम होगा. ओके, सो फर्स्ट इज योर टाइप ऑफ सॉइल, सेकेंड इज योर सरफेस ऑफ सॉइल. ये बहुत ही ऑब्वियस टाइप के मतलब फैक्टर्स है. सरफेस ऑफ सॉइल मतलब अगर आपके सरफेस में ज़्यादा अंड्यूलेशंस होंगे तो उसमें डिप्रेशन स्टोरेज लॉस ज़्यादा होगा, कम अंड्यूलेशंस होंगे तो कम होगा. थर्ड जो पॉइंट होता है ये होता है आपका स्लोप ऑफ कैचमेंट. ये देखिए ये क्या होता है, स्लोप ऑफ कैचमेंट को भी अपन एग्जाम्पल से समझते हैं. तो देखिए थर्ड पॉइंट जो है वो है आपका स्लोप ऑफ कैचमेंट. तो दिस इज योर थर्ड पॉइंट which is called as slope of catchment. इसमें देखते हैं. Okay, slope of catchment. तो देखिए अगर आपका एक केस है जिसमें आपका फ्लैट है स्लोप, ठीक है, दूसरा केस है जिसमें आपका स्लोपी है, ठीक है, सेम चीज है, अंड्यूलेशन सेम है, एक है जो आपका फ्लैट है और एक में स्लोप है आपका. तो देखिए जो फ्लैट होगा ना उसमें आपका डिप्रेशन स्टोरेज लॉस ज्यादा होगा. ऐसा क्यों होगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका जो पानी है, क्या आप सोच सकते हैं कि क्यों ज्यादा होगा,
इसलिए ज्यादा होगा माय डियर कि इस केस में क्या होगा, जो आपका फर्स्ट केस है और ये आपका सेकंड केस है, तो सेकंड केस में आपका स्लोप ज्यादा है, इसमें स्लोप नहीं है, तो इस केस में क्या हो रहा है कि ये जो पानी है ये ज्यादा समय तक यहाँ पे रुका रहेगा, तो इसको इनफिल्ट्रेट होने का टाइम मिलेगा। बट सेकेंड केस में क्या हो रहा है, पानी तुरंत बह जाएगा क्योंकि इसके पास स्लोप है, तो इनफिल्ट्रेट होने का टाइम इसको कम मिलेगा। तो फर्स्ट केस का आपका जो डिप्रेशन स्टोरेज लॉस है वो ज्यादा होगा। ओके, सो इन केस ऑफ फ्लैट, इन केस ऑफ फ्लैट कैचमेंट, इन केस ऑफ फ्लैट कैचमेंट डिप्रेशन स्टोरेज लॉस विल बी मोर, डिप्रेशन स्टोरेज लॉस विल बी मोर। रीजन क्या है, क्योंकि उसको ज्यादा समय तक वहां रुकने का टाइम मिलेगा, अगर वो ज्यादा समय तक रुकेगा तो इनफिल्ट्रेशन का रेट बढ़ेगा। फ्लैट कैचमेंट्स विथ ऑब्वियसली डिप्रेशंस, ओके, विथ अंड्यूलेशंस और डिप्रेशंस, अंड्यूलेशंस और डिप्रेशन, ओके, सो दिस इज कॉल्ड एज, सो थर्ड फैक्टर वॉज स्लोप ऑफ कैचमेंट, और फोर्थ फैक्टर क्या हो जाएगा इसका, इनिशियल सॉइल मॉइस्चर। तो अगर आपका सॉइल मॉइस्चर ज्यादा होगा तो क्या होगा, आपका डिप्रेशन स्टोरेज कम होगा, है ना। देखो मिट्टी अगर गीली होगी ऑलरेडी, ऑलरेडी इट इज मॉइस्ट, तो आपका डिप्रेशन स्टोरेज लॉस जो है वो कम होगा। अगर मॉइस्ट नहीं होगी, ड्राई होगी, तो डिप्रेशन स्टोरेज लॉस आपका ज्यादा होगा क्योंकि इनफिल्ट्रेशन ज्यादा होगा। ओके, सो जो भी आपके फैक्टर्स है थोड़े बहुत जो इनफिल्ट्रेशन में आते हैं वो आपके इसमें भी आते हैं, डिप्रेशन स्टोरेज लॉस में। अब ये तो हो गई इसकी बातें कि डिप्रेशन स्टोरेज लॉस क्या होता है और इंटरसेप्शन लॉस क्या होता है। इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो ये है कि आपको ये याद रखना है इसमें कि जो दोनों लॉसेस होते हैं इनको मिला के हम क्या बोलते हैं, इनिशियल लॉस। ओके, सो बोथ ऑफ दिस लॉस कंबाइंडली कॉल्ड एज इनिशियल लॉस। ओके, सो वॉट इज इनिशियल लॉस, इनिशियल लॉस जो होता है ये होता है आपका, पहला होता है आपका डिप्रेशन स्टोरेज लॉस एंड इंटरसेप्शन लॉस, यू हैव टू रिमेंबर दिस, ये आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंटरसेप्शन लॉस प्लस डिप्रेशन स्टोरेज, ओके, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब हम डिस्कस करेंगे इवेपोरेशन के बारे में। इसमें कोई डाउट है क्या इति, बताइए, इसमें अगर कोई डाउट है तो हम डिस्कस कर लेते हैं, देन वी विल प्रोसीड फर्दर। Any doubt till here? So this is the important point you have to remember for objective purpose. ये initial loss क्यों होता है? क्योंकि initial stage of precipitation में ही हो जाता है, इसीलिए हम इसको initial loss बोलते हैं. Okay. So we will proceed with the third type of loss, which is called as evaporation. देखिए माय डियर, हम इवेपोरेशन और ट्रांसपिरेशन के फैक्टर्स सेम होते हैं तो हम इसको साथ में ही डिस्कस कर लेंगे। ओके, ट्रांसपिरेशन, ठीक है। तो अब देखिए ये इवेपोरेशन क्या होता है, सबसे पहले हम समझते हैं कि इवेपोरेशन क्या होता है, राइट। मैंने ये बोला था कि जब मैंने आपको हाइड्रोलॉजिक साइकिल बताई थी तब मैंने आपको बताया था कि हम इवेपोरेशन को एकदम डिटेल में पढ़ेंगे, तो अभी हम सिर्फ उसका इवेपोरेशन समझेंगे कि वॉट इज इवेपोरेशन और उसके कौन से फैक्टर्स अफेक्टिंग है। उसके बाद व्हाट इज द एस्टिमेशन ऑफ इवेपोरेशन, ये हम अगली क्लास में देखेंगे, ठीक है। तो कल की क्लास में हम इसके न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे और इसका हम कंसेप्ट भी पूरा एकदम डिटेल में पढ़ेंगे, जो भी मेथड्स होती है उसको भी हम देखेंगे, ठीक है। तो आज हम समझ लेते हैं कि इवेपोरेशन क्या है। ये एग्जाम में आता है, आपके गेट एग्जाम में भी आता है, ESC में भी आता है, और भी कोई एग्जाम है तो उसमें यह आता है, सॉरी। तो देखिए इवेपोरेशन आपका क्या होता है, समझते हैं इवेपोरेशन क्या होता है। तो देखिए वाटर बॉडी में होता है इवेपोरेशन आपका, ये तो आपको पता है कि आपका जो इवेपोरेशन है ये वाटर बॉडी में होता है। तो सपोज ये कोई सी वाटर बॉडी है, ठीक है, और इवेपोरेशन को होने के लिए एनर्जी चाहिए, तो एनर्जी जो है वो कहाँ से आती है, सन से आती है, ओके। तो देखिए अब क्या होता है कि यहाँ पे ये वाटर मॉलिक्यूल्स है और ऊपर क्या होगा, हवा होगी, एयर होगी, है ना, और उस एयर में ऊपर आपकी एयर होगी, ओके। सो ऊपर आपकी सपोज ऊपर आपका एयर है, राइट, और इस एयर में आपका क्या होगा, वाटर वेपर्स होंगे, ओके, यहाँ पे आपका वाटर वेपर्स होंगे, राइट, ये आपका वाटर है,
है ना, यहाँ पे एयर होगी आपकी और इस एयर में वाटर वेपर्स होंगे. तो देखिए क्या होगा कि इस वाटर में भी ये जो वाटर वेपर्स होंगे, यहाँ पे भी वाटर है, तो इनमें एक वेपर प्रेशर का डिफरेंस एग्जिस्ट करेगा और उसी के वजह से आपका इवेपोरेशन होगा, है ना. यहाँ पे वाटर वेपर है, ये एयर है, इसमें वाटर वेपर है, और ये जो वाटर है इसके पास भी प्रेशर होगा, तो ये क्या करेगा, एक वेपर प्रेशर. तो ड्यू टू डिफरेंस इन वेपर प्रेशर आपका इवेपोरेशन होगा. इसको और आसानी से समझते हैं. देखिए अगर ये सन है, ये सन आपको एनर्जी देगा, है ना, सन एनर्जी देगा. तो देखिए यहाँ पे जो वाटर मॉलिक्यूल्स है वो टाइटली हेल्ड है एक दूसरे से, है ना, वंडरवॉल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगा हुआ है. बट ये जो सरफेस का मॉलिक्यूल्स है ना, ये जो सरफेस के मॉलिक्यूल्स है ये थोड़े लूजली हेल्ड होते हैं. तो क्या होता है, जैसे ही आपको सन जो है, सन के रेडिएशन से ये वाले जो मॉलिक्यूल्स होते हैं ये काइनेटिक एनर्जी गेन करते हैं, और जब आपकी काइनेटिक एनर्जी डोमिनेंट हो जाती है ओवर द वंडरवॉल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो ये वाटर मॉलिक्यूल्स जो है ये एस्केप होना शुरू हो जाते हैं. ओके, एंड देन द इवेपोरेशन प्रोसेस कंटिन्यूज, है ना. तो वेपर प्रेशर के डिफरेंस की वजह से ऐसा होता है. तो वेपर प्रेशर का डिफरेंस देखिए, अगर यहाँ पे कैसे होगा, जब इसका हाई प्रेशर होगा और यहाँ पे जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होगा, एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर वो लो होगा. तो मैं हम देखते हैं कि यहाँ पे जो प्रेशर होगा इसको हम बोलेंगे सैचुरेटेड वेपर प्रेशर, या तो इसको इससे रिप्रेजेंट कर दीजिए या ई एस से, है ना. तो ये हो जाएगा आपका सैचुरेटेड वेपर प्रेशर. ओके, वेपर प्रेशर, या तो आप इसको वाटर का भी वेपर प्रेशर बोल सकते हो. ओके, सो वाटर वेपर प्रेशर बोल सकते हो आप इसको. अब यहाँ पे एयर होगा तो यहाँ पे हम इसको पी ए और ई ए बोल सकते हैं. तो ये हो जाएगा आपका एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर. ओके, एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर. तो देखिए इवेपोरेशन की प्रोसेस आपकी कब तक कंटिन्यू होगी, जब तक आपका ये जो सैचुरेटेड वेपर प्रेशर है इट इज ग्रेटर देन योर एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर. कैसे, क्योंकि देखिए जैसे ही डिफरेंस होगा, जब वेपर प्रेशर का डिफरेंस होगा तभी तो एक जगह से दूसरी जगह मॉलिक्यूल्स जाएंगे, है ना. तो यहाँ पे आपका क्या हो रहा है कि जो लिक्विड है वो आपका गैस में कन्वर्ट हो रहा है बिलो बॉइलिंग पॉइंट. ओके, तो आपका जो लिक्विड है वो गैस में कन्वर्ट हो रहा है, इसी प्रोसेस को आप क्या बोलते हो, इवेपोरेशन. ये कैसे होती है, वेपर प्रेशर के डिफरेंस की वजह से. वेपर प्रेशर के डिफरेंस की वजह से कैसे होती है, क्योंकि देखिए ये जो सन होता है, मतलब यहाँ पे अगर प्रेशर ज़्यादा होगा तो हाइयर प्रेशर से लोअर प्रेशर मूव करती है. अगर इसका प्रेशर ज़्यादा होता तो कंडेंसेशन होता, बट अगर आपका वाटर यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है और यहाँ पे प्रेशर कम है तो क्या होगा, आपकी इवेपोरेशन की प्रोसेस कंटिन्यू होगी. जैसे ही इसका प्रेशर बराबर हो गया दोनों का, है ना, इस वाटर बॉडी का और यहाँ पे जो हवा है उसका वेपर प्रेशर इक्वल हो गया, तो आपका इवेपोरेशन का प्रोसेस स्टॉप हो जाएगा. इसीलिए हमने बोला कि जब इवेपोरेशन का प्रोसेस होता है तो बेसिकली हमें दो चीज़ की ज़रूरत होती है, एक तो एनर्जी जो आपको सन प्रोवाइड करता है, दूसरा जो होता है कि कोई एक एजेंसी चाहिए होती है जो इस एयर को यहाँ से लेके जाए. जैसे ये मतलब यहाँ से पूरा जो एयर का जो यहाँ पे मॉलिक्यूल हो गया होगा, जो सैचुरेट हो गया होगा, उसको वापस हटाए, तो विंड स्पीड, विंड्स चाहिए होती है जो इसको फिर से हटाए, फिर से फ्रेश एयर आएगी, है ना. फिर से उसमें क्या होगा कि यहाँ इसका वेपर प्रेशर ज़्यादा होगा, फिर से आपका इवेपोरेशन का प्रोसेस कंटिन्यू होगा. तो हमेशा याद रखना कि ये जो आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन होता है इट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू सैचुरेटेड वेपर प्रेशर माइनस एक्चुअल वेपर प्रेशर. ओके, ये डेल्टन्स लॉ जो होता है वो इसी पे डिपेंडेंट होता है. और ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है आपका, है ना, सॉरी एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर या सैचुरेटेड वेपर प्रेशर होता है, इसको आप लेते हो एमएम ऑफ मर्क्यूरी में. क्लियर, इसको आप लेते हो एमएम ऑफ मर्क्यूरी में. तो ये आपका कब तक होगा प्रोसेस, ये हमेशा याद रखना है कि जब तक आपका सैचुरेटेड वेपर प्रेशर इज ग्रेटर देन योर एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर, तब तक आपका इवेपोरेशन का प्रोसेस जो है वो कंटिन्यू मतलब इवेपोरेशन होता रहेगा. ओके, सो इवेपोरेशन कंटिन्यूज. ओके, क्लियर. सो देखिए यहां तक किसी को कोई डाउट, अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होगा माय डियर, तो देखिए उल्टा हो जाएगा. अगर आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा होगा तो मॉलिक्यूल्स यहाँ से यहाँ मूव करेंगे, मतलब कंडेंसेशन का प्रोसेस हो जाएगा ना, है ना. तो जब आपका अगर एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा हो गया तो इवेपोरेशन विल स्टॉप. इसीलिए मैंने बोला कि इवेपोरेशन को कंटिन्यू होने के लिए आपको दो चीज़ चाहिए, एक तो एनर्जी और एक कोई ऐसी एजेंसी चाहिए जो यहाँ पे जो ब्लैंकेट ऑफ एयर रहेगा जो कि सैचुरेट हो गया होगा कि उसको हटा दे. तो वो क्या होता है, विंड होता है. तो वही उसके फैक्टर्स होते हैं. और एक बात और, जो इवेपोरेशन होता है उसको आप रेट में मेजर करते हो, इन एमएम पर आवर या सेंटीमीटर पर आवर. ओके, तो ये हम एस्टिमेशन ऑफ इवेपोरेशन में देखेंगे, बट अगर अभी हमने डिस्कस किया है तो हम इसको देख लेते हैं, ठीक है. सो दिस इज अबाउट इवेपोरेशन.
क्लियर हुआ यहाँ पे कि इवेपोरेशन कैसे होती है, ये मैंने आपको बहुत डिटेल में बता दिया। मैं आपको चाहती तो बता देती कि भाई लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होता है तब आपका इवेपोरेशन होता है, बट अगर छोटे क्वेश्चन आ गए तो हमेशा आप आपको याद रहेगा कि देखिए यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो क्या होता है, सैचुरेटेड वेपर प्रेशर या वाटर। अगर आपको ऐसे याद नहीं रह रहा तो इसको आप वाटर भी लिख सकते हो, वाटर वेपर प्रेशर, है ना। वेपर प्रेशर के डिफरेंस के वजह से ही आपका इवेपोरेशन होता है। तो ऑब्वियसली यहाँ पे जब ज्यादा होगा हायर वेपर, हायर प्रेशर टू लोअर प्रेशर मूव करेगा, तो यहाँ पे जब आपका प्रेशर ज्यादा होगा और यहाँ पे आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होगा तो आपका इवेपोरेशन कंटिन्यू होगा। जैसे ये हवा सैचुरेट हो जाएगी आपकी, है ना, एयर आपकी सैचुरेट हो जाएगी, जैसे ही इसका वेपर प्रेशर ज्यादा हो जाएगा तो आपका इवेपोरेशन स्टॉप हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए इसीलिए आपको एक एजेंसी चाहिए जो इस हवा को हटा ले। अब देखिए इसके फैक्टर्स देखते हैं, है ना। तो सबसे पहले व्हाट आर द फैक्टर्स अफेक्टिंग, फैक्टर्स ऑन विच इवेपोरेशन डिपेंड्स, ओके, फैक्टर्स ऑन विच, दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट, ये एकदम अच्छे से समझिएगा, ऑन विच इवेपोरेशन डिपेंड्स, फैक्टर्स ऑन विच इवेपोरेशन डिपेंड्स। नाउ फर्स्ट फैक्टर की बात करते हैं, तो फर्स्ट जो फैक्टर होता है वो होता है आपका वेपर प्रेशर, जो हमने अभी देखा, है ना, वेपर प्रेशर। देखिए आपका अगर डिफरेंस इन वेपर प्रेशर ज्यादा होगा तो आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा, है ना, सैचुरेटेड वेपर प्रेशर माइनस एक्चुअल या एटमोस्फेरिक वेपर प्रेशर, तो इन दोनों के डिफरेंस पर डिपेंड करता है, तो ये वेपर प्रेशर पर डिपेंड करता है। सेकेंड होता है आपका टेम्परेचर, टेम्परेचर पे डिपेंड करेगा कि नहीं करेगा, ऑब्वियसली सन जो एनर्जी दे रहा है प्रेशर पे डिपेंड कर रहा है तो टेम्परेचर पे भी डिपेंड करेगा। अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा होगा तो आपका इवेपोरेशन क्या होगा, ऑब्वियसली ज्यादा होगा, ये तो आपको नॉर्मल भी पता है ना, अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा होगा तो इवेपोरेशन ज्यादा होगा, ओके, रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा, राइट। अब थर्ड फैक्टर जो होता है वो होता है आपका विंड स्पीड, थर्ड फैक्टर इज योर विंड स्पीड। अब देखिए ये आप खुद ही बता देंगे, बताइए विंड स्पीड इसको चाहिए नहीं चाहिए ज्यादा, अगर विंड स्पीड ज्यादा होगी तो आपका इवेपोरेशन ज्यादा होगा कम होगा, बताइए ये क्या होगा। अगर आपकी विंड स्पीड ज्यादा है तो इवेपोरेशन क्या होगा, ज्यादा होगा कम होगा, सोचिए। इट डिपेंड्स अपॉन द विंड स्पीड ऑल्सो, ओके, सो इफ योर विंड स्पीड इज ग्रेटर देन योर इवेपोरेशन विल बी मोर, है ना, क्योंकि जो भी पानी है, देखिए जैसे वाटर बॉडी है, तो ये क्या हुआ, जैसे कोई वाटर बॉडी है ना, तो यहाँ पे जो एयर मास होगा ये सैचुरेट हो गया, सैचुरेट हो गया तो ये जैसे इन दोनों का वेपर प्रेशर सेम हो गया तो आपका इवेपोरेशन ज्यादा होगा, है ना, ओके, गुड, वेरी गुड। तो देखिए ये ज्यादा होगा, तो विंड स्पीड ज्यादा होगी तो इसके भी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इवेपोरेशन। लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि आपका जो है ये जो विंड स्पीड है, अगर सपोज ये यहाँ पे आपकी विंड स्पीड है और यहाँ पे आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन है, तो इनिशियली जैसे ही आपकी विंड स्पीड ज्यादा होगा आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन ज्यादा होगा, ज्यादा होगा, ज्यादा होगा, बट क्या होगा कि एक विंड स्पीड के बाद वो कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद तो वो हटा देगा, दूसरा एयर मास आ जाएगा, उतने स्पीड में ही इवेपोरेशन होता रहेगा, है ना, उसके बाद विंड स्पीड कितनी भी बढ़े आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन कॉन्स्टेंट रहेगा, राइट। सो एक पर्टिकुलर विंड स्पीड चाहिए, और ऑब्वियसली अगर आपका लार्ज वाटर बॉडी होगा, है ना, अगर आपका लार्ज वाटर बॉडी होगा तो इसको ज्यादा विंड स्पीड की जरूरत होगी, क्योंकि ज्यादा एयर मास होगा, बट उसके लिए भी एक समय तक बढ़ेगा, उसके बाद फिर कांस्टेंट हो जाएगा, क्लियर। सो ये कॉमन सी बात है, बस आपको ये पता होना चाहिए कि क्योंकि देखो विंड स्पीड फिर भी बढ़ जाए लेकिन रेट ऑफ इवेपोरेशन फिर आपका कांस्टेंट हो जाएगा, एक पर्टिकुलर विंड स्पीड ही चाहिए उस हवा को हटाने के लिए, राइट, तो कांस्टेंट हो जाएगा। इनिशियली अगर आपकी विंड स्पीड बढ़ रही है तो आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन बढ़ेगा, बट कुछ समय के बाद वो कांस्टेंट हो जाएगा, राइट। सो दिस इज योर विंड स्पीड, आपको बस ये याद रखना है कि अगर आपकी विंड स्पीड ज्यादा तो इवेपोरेशन ज्यादा। नाउ फोर्थ पॉइंट इज योर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ओके, फोर्थ पॉइंट इज योर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर में क्या होगा, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है ना, यहां से भी देख सकते हैं आप, देखो ये वाला फॉर्मूला देखिए, ये आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर है ना, एटमॉस्फेरिक वेपर प्रेशर है, अगर ये आपका ज्यादा होगा तो रेट ऑफ इवेपोरेशन क्या होगा आपका, कम होगा, है ना, तो दिस इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ओके। इसका आप एग्जाम्पल देखिए कि जब आप हायर एल्टीट्यूड में जाते हैं, है ना, जैसे ही आप अगर आप देखते हैं कि अगर आप हायर एल्टीट्यूड में जा रहे हैं कहीं, है ना, तो हायर एल्टीट्यूड में आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, इसीलिए वहां पे इवेपोरेशन आपका ज्यादा होता है ना। हायर एल्टीट्यूड में नोज से खून बहने लगता है ना जब आप ऊपर जाते हो, तो क्यों ऐसा होता है, क्योंकि ऊपर जैसे ही आप ऊपर जाते जाते हो तो आपका एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, इसीलिए रेट ऑफ इवेपोरेशन वहां पे
ज़्यादा होता है. ओके, सो दिस इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल. अब आपका आता है फिफ्थ पॉइंट. फिफ्थ पॉइंट होता है आपका सॉल्यूबल सॉल्ट्स. सॉल्यूबल सॉल्ट्स है ना, तो इसका एग्जाम्पल ये होता है कि आप देखोगे कि जो सी वाटर होता है आपका, है ना, जो सी वाटर होता है या सॉल्टी वाटर होता है, उसमें आपका इवेपोरेशन जो होता है वो लेस होता है 2-3% एज कम्पेयर टू योर नॉर्मल वाटर बॉडी. ओके, सो सी वाटर या जो सॉल्टी वाटर होता है उसमें रेट ऑफ इवेपोरेशन कम होता है. तो जैसे ही अगर आपका सॉल्यूबल सॉल्ट्स ज़्यादा होगा, सॉल्यूबल सॉल्ट ज़्यादा प्रेजेंट होगा, तो रेट ऑफ इवेपोरेशन आपका कम होगा. तो इवेपोरेशन डिक्रीजेस विद द अमाउंट ऑफ सॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रेजेंट. तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि इवेपोरेशन डिक्रीजेस विथ द प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूबल सॉल्ट्स. प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूबल सॉल्ट्स, इसका यही रीजन होता है. देयर फोर सी वाटर हैव 2-3% लेस इवेपोरेशन. ओके, दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट. क्या होगा, देखिए सॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रेजेंट है तो वो आपका जो सरफेस पे कुछ, मतलब एक चीज आ गई ना, एक लेयर आ गई, तो वो इवेपोरेशन को स्टॉप करता है, इसीलिए इसका रेट डिक्रीज होता है. क्लियर? ये आप टर्बिडिटी से समझ सकते हैं थोड़ा सा, है ना. अगर आपकी टर्बिडिटी होगी या कोई पार्टिकल्स प्रेजेंट है या कोई फॉरेन पार्टिकल्स प्रेजेंट है, तो उसका इवेपोरेशन जो होगा वो कम होगा. राइट, सो दिस इज अबाउट द फिफ्थ फैक्टर सॉल्यूबल सॉल्ट्स. नाउ सिक्स्थ फैक्टर देखते हैं इसका क्या होता है. साइज ऑफ वाटर बॉडी, दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. ये अच्छे से समझिएगा कैसे होता है साइज ऑफ वाटर बॉडी, या डेप्थ ऑफ वाटर बॉडी भी बोल सकते हैं उसको. इसमें कोई डाउट है क्या यहाँ तक? इति बताइए, इसमें कोई डाउट है? और भी कोई बच्चा है तो बताइए, उनको कोई डाउट है क्या इसमें? देखिए जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू रेट ऑफ इवेपोरेशन होता है. सॉल्यूबल सॉल्ट्स अगर आपकी प्रेजेंट होगी तब भी आपका इवेपोरेशन डिक्रीज होगा. आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि जो सी वाटर होता है वहाँ पे लेस इवेपोरेशन होता है. ओके, जो आपका सी वाटर होता है वहाँ पे लेस इवेपोरेशन होता है. होप आपने कुछ पूछा नहीं तो डाउट नहीं होगा. अब देखिए हम सिक्स फैक्टर देखते हैं. ऑल क्लियर? ओके, सिक्स फैक्टर देखते हैं, साइज ऑफ वाटर बॉडी. राइट, अब देखिए हम इसमें ऐसे देखेंगे, एक तो होगा आपका शैलो वाटर बॉडी, ठीक है, एक होगा आपका शैलो वाटर बॉडी और एक होगा आपका डीप वाटर बॉडी. ओके, सो फर्स्ट इज योर शैलो वाटर बॉडी एंड सेकेंड इज योर डीप वाटर बॉडी. सो दिस इज योर शैलो वाटर बॉडी. एंड दिस इज योर डीप वाटर बॉडी. वन थिंग आई वॉन्ट टू अनाउंस हियर कि आपकी जो आज की स्पेशल क्लास है मेरी अनअकैडमी ऐप में, है ना, स्पेशल क्लास है मेरी, वो है अभी 9 बजे से लेकर 10 बजे तक. तो आप खाना खा लीजिए और उसके बाद आप चाहे तो 9 से 10 मेरी स्पेशल क्लास है वो अटेंड कर सकते हैं. वो कौन सा टॉपिक है? इनफिल्ट्रेशन का, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक माय डियर, जो गेट में हर साल क्वेश्चन आता है हॉटन्स इनफिल्ट्रेशन इक्वेशन पे. राइट, तो अभी देखो मैं आपको इनफिल्ट्रेशन का बेसिक समझा दूंगी और वहाँ पे भी मैं डिस्कस करूंगी थोड़ा सा इनफिल्ट्रेशन, है ना, क्योंकि जो स्पेशल क्लास होती है वो ऐसी होती है कि कोई बच्चा अगर आ रहा है उसको कुछ भी नहीं पता है उस टॉपिक में, फिर भी उसको वो टॉपिक समझ में आना चाहिए. तो मैं उसका थोड़ा सा बताऊंगी और उसके हम क्वेश्चंस भी डिस्कस करेंगे. तो आपने अगर ये पढ़ लिया, एब्स्ट्रैक्शंस का आपको पता चल गया लॉसेस के बारे में, तो आप वाली क्लास आराम से अटेंड कर सकते हैं और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा. तो आप चाहे तो ये स्पेशल क्लास मेरी लाइव अटेंड कर सकते हैं 9 बजे से लेके 10 बजे तक है आज, ठीक है. अब देखिए साइज ऑफ वाटर बॉडी, अगर आपका शेलो वाटर बॉडी है, अगर आपका शेलो वाटर बॉडी है ना, तो इसमें क्या होगा आपका इन केस ऑफ समर्स. पहले हम समर के केस में देखेंगे फिर हम विंटर के केस में देखेंगे. ओके, सो इन केस ऑफ समर, समर के केस में क्या होगा कि यहाँ से आपका जो इवेपोरेशन है वो ज़्यादा होगा. तो यहाँ पे आपका इवेपोरेशन हाई होगा और समर में यहाँ पे इवेपोरेशन आपका लो होगा. ओके, डीप वाटर बॉडी में क्यों ऐसा क्यों होगा, ये तो सीधी सी बात है, लॉजिक सी बात है कि अगर समर सीजन है, बहुत ज़्यादा हीट है, तो ये पूरा, अगर आपका शेलो वाटर बॉडी है तो वो पूरा का पूरा हीट हो जाएगा, तो ऑब्वियसली इससे इवेपोरेशन ज़्यादा होगा, इस केस में कम होगा.
अब देखते हैं विंटर के केस में, आप बताएंगे क्या विंटर के केस में क्या होता है? हाँ कर लीजिएगा, सौरभ वीति आप कर सकते हैं अटेंड क्लास, है ना, वो भी फ्री क्लास है। अब देखिए विंटर के केस में क्या होगा बताइए, किसमें ज्यादा होगा? आप सोच पा रहे हैं क्या? तो बताइए मुझे क्या होगा, कि शेलो वाटर बॉडी में ज्यादा होगा या डीप वाटर बॉडी में ज्यादा होगा विंटर के केस में? इवेपोरेशन, ऐसा क्यों होगा ये भी समझेंगे हम, आप बताइए क्या होगा। लेकिन एक बार रीजन मैं आपको बताऊंगी, आप पहले बताइए किसमें ज्यादा होगा, विंटर के केस में शेलो में ज्यादा होगा या कम होगा एज कंपेयर टू डीप वाटर बॉडी? देखिए देखिए माय डियर, ये जब आप विंटर में लोगे ना, तो अगर आपका जो शेलो वाटर बॉडी है, मतलब हमने देखा कि शेलो वाटर बॉडी है विंटर में, लेस इवेपोरेशन इन शेलो, यस शेलो वाटर बॉडी में आपका लेस होगा और इसमें आपका हाई होगा। ऐसा क्यों होता है माय डियर? क्योंकि देखिए विंटर्स में क्या होगा कि जब आपका हीट हो रहा होगा ना, तो ये वाला जो बॉडी है ना यहाँ पे, ये जो अंदर वाली बॉडी है, तो विंटर के केस में क्या होगा कि सराउंडिंग एटमॉस्फेयर तो आपका, सराउंडिंग टेम्परेचर तो आपका लो है, लेकिन जो डीप वाटर बॉडी है ना ये हीटेड होगी। अगर आप स्विमिंग करते हो तो आपको पता होगा कि ठंडी में जैसे आप पानी में डुबकी लगाते हो, और अगर आपको डाइविंग करना आता है नीचे तक अगर आप जाते हो, तो पानी वहाँ पे गर्म रहता है, क्योंकि क्या करता है कि दिन में जो सन एनर्जी आती है समर्स में, वो ये हीट स्टोर करके रख लेता है। ये जो डीप इनसाइड वाटर होता है ना, ये वाला जो नीचे नीचे का पानी होता है वो गर्म होता है, तो ये क्या करता है कि अपना हीट ये ट्रांसफर करता है, और यहाँ से इवेपोरेशन ज़्यादा होता है इन केस ऑफ डीप वाटर बॉडी। तो इन विंटर्स इन डीप वाटर बॉडीज योर रेट ऑफ इवेपोरेशन इज मोर, द रीजन बीइंग क्योंकि सराउंडिंग एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर कम होता है और अंदर पानी गर्म होता है, तो ये हीट ट्रांसफर यहाँ से करता है लेयर बाय लेयर। ओके, सो इन केस ऑफ समर इसमें शेलो वाटर बॉडी में हाई होता है, ये तो समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी, बट इन केस ऑफ विंटर क्या होता है कि जो पानी जो अंदर का होता है वो गर्म होता है, ये जो स्विमिंग करते हैं वो एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं, राइट? तो इसीलिए यहाँ पे आपका इवेपोरेशन ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू योर शेलो वाटर बॉडी। डीप में भी लेस ही होगा? नहीं, डीप में इतनी लेस नहीं होगा, डीप में आपका ज़्यादा होगा, क्योंकि यहाँ पे आपका क्या हो रहा है कि जो अंदर वाला पानी है वो गर्म होगा ऑलरेडी, है ना, आप अगर स्विमिंग करते हैं तो आपको पता चल जाएगा ये। तो ये यहाँ पे डीप के केस में विंटर में हाई होता है रेट ऑफ इवेपोरेशन एज कम्पेयर टू शेलो वाटर बॉडी। ओके, अब ये हो गया आपका साइज ऑफ वाटर बॉडी, और एक और फैक्टर होता है आपका, सेवेंथ फैक्टर होता है, वो होता है आपका टाइप ऑफ सरफेस या सरफेस एरिया, टाइप ऑफ सरफेस या सरफेस एरिया, ये भी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी आपको ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है। मैं आपको इसको एग्जाम्पल से ही समझाती हूँ। ऑब्वियसली बात है, आपको पता होगा कि अगर सरफेस एरिया ज़्यादा होगा आपका, तो आपका रेट ऑफ इवेपोरेशन ज़्यादा होगा। अब आप बताइए, मैं आपको तीन सरफेस बना के बताती हूँ। दिस इज योर फ्लैट सरफेस, सेकेंड ले लेते हैं आपका कॉनकेव सरफेस, दिस इज योर कॉनकेव सरफेस, और थर्ड ले लेते हैं हम कॉन्वेक्स सरफेस। ओके, सो थर्ड इज योर कॉन्वेक्स सरफेस। अब आप मुझे बताइए कि किसमें सबसे ज्यादा इवेपोरेशन होगा? दिस इज योर प्लेन सरफेस, सो दिस इज योर प्लेन सरफेस, दिस इज योर कॉनकेव सरफेस एंड दिस इज योर कॉन्वेक्स सरफेस। अब बताइए किसमें ज्यादा होगा इवेपोरेशन, फर्स्ट सेकेंड या थर्ड? आप सिर्फ टाइप कीजिए फर्स्ट सेकेंड या थर्ड, जो भी आपको लग रहा है। आंसर्स सोचिए, बताइए क्या होगा। सेकेंड कॉनकेव, नो इट इन कॉन्वेक्स, यस कॉन्वेक्स सौरभ करेक्ट, इतनी इट इज नॉट करेक्ट, यहां पे सबसे कम होगा। देखिए सरफेस एरिया किसका ज्यादा है, इसका सबसे ज्यादा है सरफेस एरिया, है ना, देखिए इसका सबसे ज्यादा सरफेस एरिया, इसमें सरफेस एरिया कम है माय डियर, इसमें सबसे कम होगा। देखिए सबसे ज्यादा होगा आपका थर्ड वाले में, कॉन्वेक्स में, फिर होगा आपका प्लेन में, और फिर होगा आपका कॉनकेव में। कॉनकेव में सबसे कम होगा क्योंकि सरफेस एरिया इसका कम है, इसका सबसे ज्यादा है एक्सपोज्ड, ठीक है।
मतलब ये पानी रुकेगा नहीं रुकेगा वाली बात नहीं है, मतलब देखिए आपका जिसका सरफेस एरिया ज्यादा होगा ना, मैं सरफेस एरिया की बात कर रही हूँ है ना, तो सरफेस एरिया जिसका ज्यादा होगा उसमें आपका इवेपोरेशन ज्यादा होगा, रेट ऑफ इवेपोरेशन, ठीक है, उसकी बात कर रहे हैं, सरफेस के बात कर रहे हैं, मतलब हम ये सब मान के चल रहे हैं कि सब में पानी सेम है, अगर आप गीला करके रखोगे है ना थोड़ा थोड़ा पानी, चाहे रुके चाहे ना रुके, अगर आप गीला, आपने गीला किया है ना, आप गीला कर दो सबको, प्लेन सरफेस को, कॉनकेव को, कॉन्वेक्स को, और फिर उसको सुखाने के लिए रख दो, तो सबसे पहले ये सूखेगा, मतलब इसमें इवेपोरेशन सबसे ज्यादा है, क्लियर। तो क्योंकि देखिए माय डियर, जब भी हम कंपैरिजन करते हैं ना, तो उसमें बाकी सारी चीजों को कांस्टेंट रखते हैं, जब दो चीजों के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो सिर्फ उन्हीं दोनों को हम डिस्कस करेंगे, ओके। तो इट इज क्लियर, पानी अंदर है, हाँ आप ऐसे समझ लीजिए ना, क्योंकि हम यहाँ पे, मतलब मैंने आपको ये एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश की है, कहने का मतलब ये है कि अगर आपने तीनों को गीला किया, इक्वल अमाउंट ऑफ वाटर है तीनों में, तो सबसे ज्यादा इवेपोरेशन इससे होगा, राइट। तो वी विल नाउ बिफोर गोइंग इन टू दैट, लेट मी टेल यू अबाउट अन अकेडमी। सो अगर आपने अन अकेडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स की स्पेशल क्लासेस मिलती है, जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं ना, तो आपको बहुत सारा कंटेंट तो माई डियर यहाँ से ही मिल जाएगा, स्पेशल क्लासेस में ही आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाएगा। आप देख सकते हैं हर एक फैकल्टी की स्पेशल क्लासेस होती है, वो आप अटेंड कर सकते हैं है ना, वो फ्री में होती है, कोई आपको वो नहीं लगेगा। तो मैंने ऐप्स डिस्कस किए थे, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये ऐप आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है अगर आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, राइट। और अगर आपको, लेकिन अगर आपको एकदम श्योर शॉर्ट सिलेक्शन चाहिए, एक बार में सिलेक्शन चाहिए है ना, बिना किसी चूक के, अगर आपको लग रहा है कि आपकी पढ़ाई एकदम अच्छे से स्ट्रक्चर्ड वे में होनी चाहिए, इन डेप्थ स्टडी चाहिए, पूरा कोर्स आपको एकदम अच्छे से चाहिए, तो आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन 12 महीने का, 6 महीने का, 24 मंथ्स का अवेलेबल होता है। अगर आप 24 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये 25,000 का मिलता है माय डियर। और अगर आप मेरा कोड यूज़ कर लेते हैं BT Live, डोंट फॉरगेट BT Live, अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको ये जो सब्सक्रिप्शन है ये 22,500 में मिल जाता है। सिमिलरली अगर आप ये 1 साल का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो ये आपको मेरा कोड यूज़ करने के बाद आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा और ये 27,000 का हो सकता है, हो जाता है, ठीक है। तो ये जो कॉस्ट है ये बहुत ही ज़्यादा इकोनॉमिकल है, क्योंकि ये आपको बहुत कम में, आपको आराम से, अगर आप सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर के स्टूडेंट हैं तो आप 24 मंथ्स के लिए जा सकते हैं, आपको पूरा गाइडेड स्ट्रक्चर्ड वे में क्लासेस मिलेगी। और अगर आपने ये सब्सक्रिप्शन ले लिया तो आपको डेली लाइव क्लासेस मिलेगी, आपकी लर्निंग बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चर्ड होगी, और माय डियर टॉप एजुकेटर्स से, ओके। अगर आप ऑफलाइन कोचिंग ज्वाइन करने का सोचते हो तो उससे यहाँ पे आपको बेटर है, क्योंकि आपको माय डियर जैसे कोई सा भी सब्जेक्ट ले लीजिए, इन्वायरमेंट पढ़ाने का ही आपको 3-4 फैकल्टी मिल जाएंगे, सोम पढ़ाने के आपको 5-6 फैकल्टी मिल जाएंगे, और ज़्यादा मिल जाएंगे क्योंकि FM में भी वो आता है ना, तो फ्लूइड मैकेनिक्स वाले फैकल्टी भी आपको सोम पढ़ा सकते हैं। तो आपको हर एक सब्जेक्ट की, अगर आपको एक टीचर से समझ में नहीं आ रहा है तो आप दूसरे से यहाँ पे पढ़ सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन में ये ऑप्शन आपके पास नहीं होता है। प्लस यहाँ पे आपके सेपरेट डाउट सेशंस होते हैं है ना, हर 3 लेक्चर के बाद, जब प्लस कोर्सेस लॉन्च होंगे, मेरे भी जब प्लस कोर्स लॉन्च होगा तो मैं 3 क्लास के बाद आपके डाउट सेशंस रखूंगी, उसमें हम अच्छे अच्छे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, कन्वेंशनल क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, प्लस आपके जो भी डाउट होंगे वो हम क्लियर करेंगे। क्योंकि क्या होता है कि बहुत सी बार जब आप पढ़ते रहते हो, जब हमारा लेक्चर आता रहता है, तब हो सकता है कि आपको डाउट्स ना आए, बट आप कभी खुद से पढ़ने जाओगे तो हो सकता है कि आपको लगे कि अरे यार ये वाला पॉइंट तो मैम ने बताया नहीं, या ये वाला पॉइंट हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो आप आके वापस यू कैन कम बैक टू अस एंड देन यू कैन आस्क द क्वेश्चंस देयर, ओके। एंड आई ऑलवेज से जब आप यहाँ पे भी मेरी क्लास लाइव अटेंड करते हो माय डियर, तो प्लीज़ आस्क मी डाउट्स, ओके, देन ओनली लाइक यू विल गेट द बेनिफिट ऑफ अटेंडिंग द लाइव सेशन। तो आपके जो दिमाग में डाउट होगा वो तुरंत क्लियर होगा, डाउट्स पूछिए, और अच्छा ही होता है इससे, है ना। तो इससे क्या होता है कि हम भी आपको अच्छे से और समझाते हैं, राइट। तो हो सकता है कि जैसे एक बच्चा डाउट पूछ रहा है, शायद 2-3 बच्चों को वो डाउट हो, तो उनका भी फायदा हो जाता है, ओके। एंड इफ यू हैव मिस्ड एनी क्लास देन यू कैन वॉच दोज क्लासेस ऑफलाइन ऑल्सो। द टेस्ट सीरीज इज एब्सोल्यूटली इंक्लूडेड इन द सब्सक्रिप्शन विच यू आर पेइंग ऑल्सो। द ऑल द मटेरियल्स जो भी आपको चाहिए होगा, गेट, ESE और भी कोई आपकी इंजीनियरिंग रिलेटेड एग्जाम के लिए, वो आपको सब मिल जाए। अब चलिए, ये तो हो गया इसके बारे में, अब हम डिस्कस कर लेते हैं इनफिल्ट्रेशन। ओके, सो वी विल डिस्कस इनफिल्ट्रेशन, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है माय डियर। अच्छा, मैंने आपको इवेपोरेशन बताया, ट्रांसपिरेशन नहीं बताया है ना। तो ट्रांसपिरेशन जो होता है माय डियर, वो भी
ट्रांसपिरेशन क्या होता है, प्रोसेस ट्रांसपिरेशन क्या होता है, एक बार थोड़ा सा ट्रांसपिरेशन देख लेते हैं, ये तो इम्पोर्टेंट नहीं है बट इसको समझ लेते हैं। ट्रांसपिरेशन क्या होता है कि ये आपकी सॉइल है ना, तो यहाँ से जब आप पानी देते हो है ना, या तो बारिश का पानी जो आता है, तो क्या करता है कि जो प्लांट है वो अपनी ग्रोथ के लिए, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए बहुत सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेता है और थोड़ा ही यूज करता है, और बाकी सारा थ्रू लीव्स पानी जो है वो ट्रांस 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 ट्रांसपायर होके बैक टू एटमोसफियर चला जाता है, ठीक है। तो दैट इज ऑल्सो अ लॉस, एंड दैट लॉस इज कॉल्ड एज ट्रांसपीरेशन। तो द वेरियस फैक्टर्स ऑफ इवेपोरेशन, जो आपके इवेपोरेशन के फैक्टर्स थे वही आपके ट्रांसपीरेशन के फैक्टर है। बस एक फैक्टर इसमें एक्स्ट्रा आ जाता है कि अगर इसमें ट्रांसपीरेशन के केस में अगर आपका वेजिटेटिव कवर ज्यादा है ना, तो आपका ट्रांसपीरेशन लॉस जो है वो ज्यादा होगा, है ना। ऑब्वियस ही बात है, अगर आपके ट्रीज ज्यादा है, फॉरेस्ट कवर ज्यादा है, तो आपका ट्रांसपीरेशन लॉस भी ज्यादा होगा, है ना। और इसमें एक और चीज होती है, इवेपोरेशन जो होता है आपका वो डे और नाइट दोनों में होता है, बट आपका जो ट्रांसपीरेशन होता है ना, ट्रांसपीरेशन टेक्स प्लेस ओनली इन डे आवर्स। ओके, सो ट्रांसपीरेशन टेक्स प्लेस ओनली इन डे टाइम। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ट्रांसपीरेशन तो फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से होता है ना, फोटोसिंथेसिस के दौरान होता है, तो फोटोसिंथेसिस के लिए सन जरूरी है, तो ट्रांसपीरेशन आपका दिन में ही होता है, जबकि इवेपोरेशन नाइट में भी हो सकता है ना। इवेपोरेशन टेक्स प्लेस, ऑब्वियसली उसका रेट कम होता है रात में, बट इवेपोरेशन रात में होता है, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। ओके, यू कैन नोट डाउन दिस पॉइंट, इवेपोरेशन टेक्स प्लेस ड्यूरिंग नाइट ऑल्सो, टेक्स प्लेस ड्यूरिंग नाइट ऑल्सो, ड्यूरिंग नाइट ऑल्सो। ओके, सो ट्रांसपीरेशन टेक्स प्लेस ओनली ड्यूरिंग द डे लाइट आवर्स, वेयर एज इवेपोरेशन टेक्स प्लेस इन द नाइट ऑल्सो। सो नाउ वी विल टॉक अबाउट इनफिल्ट्रेशन, एंड दिस इज वेरी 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 इंपॉर्टेंट। हर साल इसमें 2 मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं माई डियर, या तो इसमें इसमें के क्वेश्चन आते हैं, या तो दिस कंबाइंड विथ रन ऑफ, जब हम हाइड्रोग्राफ पढ़ेंगे, हाइड्रोग्राफ और ये दोनों मिला के, हाइड्रोग्राफ इज ऑल्सो वेरी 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 इंपॉर्टेंट, है ना। तो इनफिल्ट्रेशन और हाइड्रोग्राफ जो है और प्रेसिपिटेशन है, हाइड्रोलॉजी में यही ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको इनिशियली जब क्लासेस पढ़ाना शुरू किया था, मैंने बताया था आपको कि इसमें आपको कम समय में ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, है ना। अगर आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया है तो कम समय में आपके मार्क्स की गारंटी हो जाएगी, है ना। तो जैसे ही देखिए, अगर ये वाला मंथ जून का महीना ख़त्म होगा, हमारा हाइड्रोलॉजी ख़त्म हो जाएगा अच्छे से, है ना। तो हाइड्रोलॉजी 3 मार्क्स का आया या 4 मार्क्स का आया, आपके गेट के सिक्योर हो गए, राइट हो जाएगा। या तो आप मेरा प्लस कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं, वो लॉन्च हो जाएगा कल या परसों, और जुलाई से मैं उसमें पढ़ाना शुरू कर दूंगी, तो वहाँ पे हम और अच्छे से पढ़ेंगे एकदम डेप्थ में। अगर आपने सब्सक्रिप्शन ले लिया है या अगर आप लेने की सोच रहे हैं, तो आप प्लस कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, अब देखिए ये इनफिल्ट्रेशन की बात करते हैं हम, है ना। मैंने बताया कि इनफिल्ट्रेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपका एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। अब इनफिल्ट्रेशन होता क्या है, है ना, इनफिल्ट्रेशन होता क्या है? सो इट इज नथिंग बट द इट इज मूवमेंट ऑफ वाटर, मूवमेंट ऑफ वाटर इनसाइड द ग्राउंड। ओके, और यू कैन से, ये मैंने एकदम सिंपल से भाषा में लिखा है, एकदम लेमैन की लैंग्वेज में। इसकी डेफिनेशन क्या होती है कि जब आपका पानी जो है, देखिए ये आपका ग्राउंड लेवल है ना, जब आपका पानी अंदर जाता है ना, एंड इट एंटर्स द सॉइल स्टाट्रा, और इट एंटर्स थ्रू द सर्फेस ऑफ सॉइल एंड सेटिस्फाई द इनिशियल सॉइल मॉइस्चर डेफिशियंसी, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज इनफिल्ट्रेशन। ओके, इट मूव्स इन साइड द ग्राउंड एंड सेटिस्फाई द इनिशियल सॉइल मॉइस्चर, इनिशियल सॉइल मॉइस्चर डेफिशियंसी, सॉइल मॉइस्चर डेफिशियंसी, है ना। अब देखिए ये वाटर मॉलिक्यूल जैसे ही अंदर गया है ना, और सॉइल मॉइस्चर डेफिशिएंसी को सेटिस्फाई करेगा, इसको आप बोल देते हो इनफिल्ट्रेशन। उसके बाद जो पानी बचेगा वो नीचे जाएगा और ज्वाइन करेगा ग्राउंड वाटर टेबल को। ओके, इट विल ज्वाइन ग्राउंड वाटर टेबल, एंड व्हेन इट विल ज्वाइन ग्राउंड वाटर टेबल, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज परकोलेशन।
देखिए बहुत सी बार आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है कि इनफिल्ट्रेशन और पर्कोलेशन में डिफरेंस बताइए, तो आपको पता होना चाहिए। ये डायग्राम याद रखिएगा, तो जो डीप मूवमेंट ऑफ वाटर इनसाइड द ग्राउंड सरफेस एंड व्हेन इट जॉइंस द ग्राउंड वाटर टेबल इट इज कॉल्ड एज पर्कोलेशन। जैसे ही वो अंदर जाता है उसको आप बोल देते हो इनफिल्ट्रेशन। सो होप इट इज क्लियर। अब इसके हम फैक्टर्स डिस्कस करेंगे, बट आई थिंक आज के सेशन का टाइम हो गया है तो इसके फैक्टर्स को मैं कल डिस्कस कर लूंगी, है ना। इनफिल्ट्रेशन के जो भी फैक्टर्स होंगे वो हम कल डिस्कस करेंगे, ये भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी मेरी स्पेशल क्लास है 9 बजे से, है ना। सो लेट्स टेक अ लाइक इफ यू वांट टू अटेंड दैट स्पेशल क्लास यू कैन कम एंड अटेंड एंड वी विल डिस्कस द फैक्टर्स ऑफ इनफिल्ट्रेशन इन द नेक्स्ट क्लास। सो बिफोर रैपिंग अप दिस क्लास लेट मी टेल यू द समरी ऑफ दिस क्लास, है ना। तो समरी क्या है आज की, कि आज हमने पढ़ा कि इनिशियल लॉसेस क्या होते हैं। ये आपको याद रखना है कि जो आपका इनिशियल लॉस होता है वो होता है आपका इंटरसेप्शन लॉस और डिप्रेशन स्टोरेज लॉस। ये दोनों को मिला के जो लॉस होता है वो होता है आपका इनिशियल लॉस। फिर हमने देखा कि कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं वो इनको अफेक्ट करते हैं। फिर हमने पढ़ा कि व्हाट इज इवेपोरेशन, इवेपोरेशन क्या होता है और उसके वेरियस फैक्टर्स क्या क्या होते हैं, है ना। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि वेपर प्रेशर, टेम्परेचर, है ना, विंड स्पीड, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूबल सॉल्ट्स। अगर सॉल्यूबल सॉल्ट्स प्रेजेंट हो गए तो आपका इवेपोरेशन कम होगा, ये आप याद रखिएगा सी वाटर से। फिर आपने देखा साइज ऑफ द वाटर बॉडी, तो विंटर के केस में डीप वाटर बॉडी में इवेपोरेशन ज़्यादा होता है एज कम्पेयर टू शेलो वाटर बॉडी। फिर हमने देखा सरफेस एरिया, उसके बाद हमने पढ़ा कि इन्फिल्ट्रेशन क्या होता है, उसके बाद हमने देखा कि ट्रांसपीरेशन क्या होता है ना। ट्रांसपीरेशन टेक्स प्लेस ओनली ड्यूरिंग द डे लाइट आवर्स, वेयर एज इवेपोरेशन टेक्स प्लेस ड्यूरिंग द डे एज वेल एज ड्यूरिंग द नाइट, है ना। यही एक डिफरेंस फैक्टर होता है। जितने भी फैक्टर्स आपके इवेपोरेशन के होते हैं वही फैक्टर्स आपके ट्रांसपीरेशन के भी होते हैं, इसीलिए हम इनको कंबाइन करके पढ़ते हैं इवेपो ट्रांसपीरेशन, और इसको हम कंजम्पटिव यूज़ भी बोलते हैं। तो जब हम इरीगेशन पढ़ेंगे उसमें हमारा ये जो कंजम्पटिव यूज़ होगा ना ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा, तो वहाँ पर हम एकदम डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे, ओके। और फिर होता है हमारा इनफिल्ट्रेशन। तो इनफिल्ट्रेशन क्या होता है, इट इज़ द मूवमेंट ऑफ वाटर इनसाइड द ग्राउंड सरफेस एंड इट सैटिस्फाइज द आफ्टर सैटिस्फाइंग द इनिशियल सॉइल मॉइस्चर डेफिशिएंसी इट गोज टू द डीप मूवमेंट एंड देन इट जॉइंस द ग्राउंड वाटर टेबल व्हेन दिस मूवमेंट इज कॉल्ड एज पर्कोलेशन व्हाइल द इनिशियल मूवमेंट इज कॉल्ड एज इनफिल्ट्रेशन। तो आपको डायग्राम से याद रखना है, ओके। सो दिस वॉज अबाउट टूडेज क्लास। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस अबाउट द फैक्टर्स ऑफ इनफिल्ट्रेशन और इवेपोरेशन का एस्टिमेशन, ओके। So thanks for watching. Before going into that, let me tell you if you guys have any doubt. कोई doubt है तो मुझे बताइए, तो मैं discuss कर लूँगी. Any doubt in this class? This class was just to give you the feel कि भाई abstractions क्या होते हैं, losses क्या होते हैं, और आपको idea देने के लिए, और जो छोटे छोटे questions, objective questions बन जाते हैं वो भी आपको पता होने चाहिए, है ना। क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें ही होती है कि कभी कभी ऐसा होता है ना कि ये जो छोटी छोटी parts होते हैं ये बच्चे miss कर जाते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। अगर आपने ये क्लास अटेंड की है तो होप ये आपको पता होगा। जैसे अगर क्वेश्चन आ गया कि बताइए भाई कि सैचुरेटेड वेपर प्रेशर कौन से केस में इवेपोरेशन कंटिन्यू रहेगा, चार ऑप्शन दे दिया कि सैचुरेटेड वेपर प्रेशर इज इक्वल टू एक्चुअल वेपर प्रेशर, ज़्यादा होगा, कम होगा, है ना। तो ऐसे करके क्वेश्चन आ गया या नन ऑफ द अबव, तो आपको पता होना चाहिए कि या तो वेपर प्रेशर पे डिपेंड ही नहीं करता, ऐसा कुछ ऑप्शन दे दिया, तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि क्या होगा। जब तक आपका सैचुरेटेड वेपर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से ज़्यादा होगा तब तक आपका इवेपोरेशन कंटिन्यू होगा। तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन जो है 1-1 मार्क्स के वो आपके इसमें से बन सकते हैं। जो बच्चे अभी राजस्थान जेई के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, है ना, UPSC के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, क्योंकि स्टेट वाले एग्जाम्स में आपके थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं एज कम्पेयर टू न्यूमेरिकल। कोई डाउट है क्या बता दीजिए इसमें, फिर हम ओके। सो होप कोई डाउट नहीं है, है ना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। एंड ऑल्सो टेल मी इन द कमेंट सेक्शन कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, और अगर आपको सॉइल मैकेनिक्स पढ़ना है तो वो भी मुझे बताइए, तो हम सॉइल मैकेनिक्स की सीरीज स्टार्ट करेंगे इन यूट्यूब, ओके। थैंक यू।